बड़ी खबर मध्य प्रदेश से। मध्य प्रदेश में कफ सिरप से अब तक 20 बच्चों की मौत हो गई है। सिर्फ छिंदवाड़ा में अब तक 17 बच्चों की जान गई है। मध्य प्रदेश में कफ सिरप की दवा कोल्ड्रिफ बैन हो चुकी है और कफ सिरप बनाने वाली कंपनी के दूसरे प्रोडक्ट भी बैन किए गए हैं। राजस्थान में भी कफ सिरप से अब तक 4 बच्चों की मौत हो चुकी है। ये बड़ी खबर है जो फिलहाल निकलकर सामने आ रही है, जहां राजस्थान में भी 4 बच्चों की मौत हो चुकी है। मध्य प्रदेश में 20 बच्चों की मौत हुई है और कुल 24 बच्चों की मौत कफ सिरप की वजह से हो चुकी है। ये बड़ी खबर है जो फिलहाल निकलकर सामने आ रही है। 24 बच्चों की मौत कफ सिरप की वजह से हो चुकी है। ये बड़ी खबर जो फिलहाल निकलकर सामने आ रही है। कफ सिरप की वजह से 24 बच्चों की मौत हो गई है और लगातार कफ सिरप का कहर जो है वो देखने को मिल रहा है। जिस तरीके से कई बच्चों की जान चली गई है, पूरे मामले को लेकर केंद्र सरकार भी अलर्ट नजर आई, केंद्र सरकार भी सख्त नजर आई। जांच के आदेश केंद्र सरकार के द्वारा दिए गए और पूरे मामले को लेकर जांच पड़ताल जो है वो भी की जा रही है। लगातार जो है सैंपल्स लिए जा रहे हैं और कोल्ड्रिफ कफ सिरप को बैन भी कर दिया गया है मध्य प्रदेश में, राजस्थान में भी। और कोल्ड्रिफ कफ सिरप के कई और जो प्रोडक्ट्स हैं उन प्रोडक्ट्स को भी बैन किया गया है। ये बड़ी खबर है जो सामने आ रही है। कोल्ड्रिफ कफ सिरप के कई और प्रोडक्ट्स को बैन किया गया है। लगातार कार्रवाइयों का दौर जो है वो जारी है, लेकिन इस बीच जो बच्चों की मौत का आंकड़ा है वो बढ़ता हुआ नजर आया है। छिंदवाड़ा में 17 बच्चों की मौत हुई है। मध्य प्रदेश में कुल 20 बच्चों की जान कफ सिरप की वजह से हुई है और कुल 24 बच्चों की जान चली गई है, जिसमें 4 बच्चों की मौत राजस्थान में हुई है। तो बड़ी खबर है जो फिलहाल निकल कर सामने आ रही है। 4 बच्चों की मौत राजस्थान में हुई है। बड़ी खबर जो फिलहाल ये निकल कर सामने आ रही है, 4 बच्चों की मौत राजस्थान में कफ सिरप की वजह से हुई है। और इस बीच हमारे सहयोगी चेतन सेठ जुड़े हैं, उनका रुख करेंगे इन्फॉर्मेशन के लिए। चेतन, सबसे पहले जानकारी आपसे चाहेंगे, जिस तरीके से मौत के मामले, मौत के ये आंकड़े और ज्यादा बढ़ गए हैं, इसको लेकर स्वास्थ्य महकमे का क्या कुछ कहना? आप बिल्कुल देखिए अभिषेक, आंकड़े भी लगातार बढ़ते जा रहे हैं। मध्य प्रदेश और राजस्थान दोनों ही जगह को मिलाकर अब तक 24 बच्चे जान गंवा चुके हैं। जी। इसको कफ सिरप नहीं, इसको जहर सिरप कहा जा सकता है, क्योंकि जिस तरीके से इसमें मेथाइल अल्कोहल करके जो केमिकल है जो मानव जीवन के लिए बेहद खतरनाक है वो पाया गया था, उसकी संख्या 48% इसमें थी। यानी कि कहा जा सकता है कि मानव जीवन के लिए जो चीजें जहर साबित हो सकती हैं वैसे केमिकल्स, वैसे पदार्थ इस सिरप में मिलाए गए थे। यही वजह थी कि मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 17 बच्चों की, पांडुर्ना में 1 बच्चे की और बैतूल में 2 बच्चों की, कुल मिलाकर मध्य प्रदेश में 20 बच्चों की और 4 बच्चों की जो है मौत राजस्थान में हुई है। यानी कि अब तक 24 मासूमों की जान जा चुकी है। सभी मासूमों की उम्र 1 से 5 साल के बीच में थी। इसके अलावा कोल्ड्रिप जो सिरप है उसको राज्य सरकार की ओर से बैन किया गया, लेकिन 2 अन्य सिरप है, एक रिलाइफ करके एक सिरप आता है और एक रेस्टी फ्रेश करके टीआर एक सिरप है। ये 2 सिरप भी अमानक पाए गए हैं। इनमें भी उसी केमिकल की पदार्थ की जो है संख्या उसमें लगभग 3 से 5% तक थी, जो बच्चों के लिए बेहद ही खतरनाक हो सकती थी। हालांकि राज्य सरकार पूरी ओर से अलर्ट है और अलर्ट होने के साथ साथ निर्देश भी जारी कर दिए हैं। मध्य प्रदेश सरकार ने कार्रवाई भी की और कार्रवाई के साथ साथ जिन जो जिम्मेदार अधिकारी थे उनके खिलाफ एक्शन भी लिया और एक्शन के साथ साथ पूरे प्रदेश भर में अलर्ट जारी किया है। मेडिकल और जिन लोगों के पास इस दवा का स्टॉक है उनका स्टॉक भी सील कराया गया है, वहां से भी सैंपल लिए गए। लेकिन सबसे बड़ी बात आप देखिए कि कर्नाटक राज्य की सरकार ने जब, माफ कीजिएगा, तेलंगाना सरकार ने इस सैंपल की जांच कराई, उनकी 24 घंटे के अंदर रिपोर्ट आई और मध्य प्रदेश सरकार ने जांच कराई, उसकी 3 दिन में रिपोर्ट आई। केंद्र सरकार की एक रिपोर्ट आई थी जिसमें इस सिरप से मौत को इनकार कर दिया था, वहीं राज्य सरकार ने अगले ही दिन इस सिरप पर बैन लगा दिया। तो तमाम सवाल है कि ये जहर का सिरप आखिर कौन सप्लाई कर रहा है, कौन कौन सी वो कंपनियां हैं जिनकी मिली भगत है। क्या वाकई में जो तमिलनाडु में स्थित जो कंपनी, कांचीपुर में जो कंपनी है, उसी की जिम्मेदारी है? क्योंकि यहाँ पर जो 2 अन्य कफ सिरप है वो राजस्थान में बने थे, नहीं माफ कीजिएगा, गुजरात में बने थे। और राजस्थान में जो 4 बच्चों की मौत हुई है, पहले 2 बच्चों की हुई, फिर 2 बच्चों की हुई, कुल मिलाकर जो 4 मौतें हुई, उनकी जो दवाइयां दी गई वो इंदौर की कंपनी से दी गई। तो जिम्मेदारी यहाँ पर सभी राज्य सरकारों की बनती है, जिम्मेदारी केंद्र सरकार की भी बनती है कि केंद्र सरकार की कई स्तर की पॉलिसी होती है कि कोई भी कंपनी, मैन्युफैक्चर कंपनी
दवाई जब बाजार में लॉन्च करती है तो उसकी कई स्तर तक जांच होती है, कई तरह के उसके टेस्ट होते हैं, उसके बाद वो बाजार में आती है। तो कहाँ लापरवाही हुई, क्या उस बैच नंबर का जांच नहीं की गई, क्या उसकी पड़ताल नहीं की गई और बिना पड़ताल के वो बाजार में आ गई, तो कफ सिरप नहीं वो जहर सिरप बन गई, जो जाकर सीधे बच्चों पर एक्शन ले रही है, बच्चों पर रिएक्ट कर रही है, उनको लीवर में इन्फेक्शन हुआ, उनको किडनी में इन्फेक्शन हुआ, इतना ही नहीं उसकी जान तक चली गई। कई बच्चे ऐसे हैं, अभी 5 से ज्यादा बच्चे ऐसे हैं जो जिंदगी और मौत की जंग नागपुर में लड़ रहे हैं। हालांकि प्रदेश सरकार ने इस पूरे मामले में गंभीरता से संज्ञान लिया। इलाज का खर्चा प्रदेश सरकार ने कहा है कि मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने एक टीम गठित की है कि सभी बच्चों का इलाज का खर्चा राज्य सरकार वहन करेगी। तो लेकिन क्या खर्चे तक ही ये तमाम चीजें सीमित हैं और आने वाले समय में, क्योंकि यहाँ पर जिस तरीके से स्वास्थ्य विभाग की ओर से कहा गया कि छिंदवाड़ा में सभी बच्चों को सर्च किया जाएगा, उनकी जो मेडिकल हिस्ट्री है वो भी देखी जाएगी कि उनके जो डॉक्टर के द्वारा कौन कौन सी दवाएं उनके लिए दी गई थी और कौन कौन सी दवाएं उनको उपयोग की गई हैं। क्योंकि अमूमन देखा जाए कि कफ सिरप को एक को तो बैन कर दिया, लेकिन जो अन्य कंपनियों की कफ सिरप है सेम ड्रग सेम फॉर्मूला में बाजारों में उपलब्ध है, तो स्वास्थ्य विभाग को उन सिरप्स की भी जांच करने की, सैंपलिंग करने की। बिल्कुल चेतन, जाहिर तौर पर गंभीर पूरा मामला, और इस पूरे मामले की गंभीरता को देखते हुए स्वास्थ्य महकमा जो है वो भी अब कहीं ना कहीं अलर्ट नजर आ रहा है, और केंद्र सरकार भी। फिलहाल बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए और जानकारियों के लिए। खबर दिल्ली से। दिल्ली एनसीआर में पटाखों की बिक्री पर आज